एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एनजे व्लॉग्स। बहुत दिन हो गए थे, अब वीडियो नहीं आया था एंड एक ही रीज़न की वजह से नहीं आया था। जो लोग मेरे को मेरा लास्ट वीडियो देखे उनको पता होगा, लास्ट वीडियो था व्हेन एम आई बाइंग माय न्यू सुपर बाइक। सो 1 महीना हो गया यार वीडियो को, नया वीडियो नहीं आ रहा था। बाय द वे आपको बताऊँ, अभी आज है 20 अगस्त, अभी टाइम हो रहा है 1:30 इन द आफ्टरनून। बाहर बैठा हूँ, एकदम रेडी होके बैठा हूँ। गैस कर लो यार, आपको तो वीडियो टाइटल पढ़ के एंड थंबनेल देख के तो पता चल ही गया होगा क्या होने वाला है इस वीडियो में। तो गाइस फाइनली 3 महीने के झंझट के बाद फाइनली आज मैं ख़रीद रहा हूँ मेरी खुद की कावासाकी Z900। सो गाइज़ सुबह 10:30 बजे से मैं बैंक गया हुआ था, बैंक में बैठा हुआ था। 1 बजे मैं घर को लौटा हूँ, सब अपना वो पेमेंट वगैरह का सब था तो वो सब मैंने ख़त्म कर लिया है। अभी मैं घर पहुँच चुका हूँ, 1:30 बज रहा है, 10 मिनट के अंदर मैं निकलने वाला हूँ। मेरा फ्रेंड आने वाला है मेरे साथ, तो मैं और सोमेंद्र भैया, पहले कोई एक वीडियो में आपने उनको देखा रहेगा, हम लोग जाने वाले हैं डिलीवरी लेने के लिए बाइक की। एंड आज मैं इतना एक्साइटेड हूँ यार, मैं क्या बताऊँ, मैं बता नहीं सकता, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है। मैं इतने एक्साइटमेंट, आप सोच लो कि मैं सुबह से खाना भी नहीं खा पा रहा हूँ। अब तो भाई बाइक आएगा उसके बाद ही मैं खाना खाऊंगा। अभी 1:30 बज रहा है, मैं अभी बाहर धूप में खड़ा हुआ हूँ। 10 मिनट में बस निकलने वाला हूँ, जाने वाले हैं कावासाकी भुवनेश्वर। वहाँ पे बाइक वाइक भी एकदम प्रेप हो चुकी है, उनसे मैं सुबह बात कर चुका था, बाइक वाइक सब प्रेप हो चुकी है, बस अभी निकलना है। वहाँ पहुँच रहा है, अब मेरे से बिल्कुल नहीं वेट होता है। सोमेंद्र भी आते हैं एंड देन फटाफट हम लोग निकलते हैं लेके आने के लिए मेरी ड्रीम बाइक। चलो ऑलराइट। सो गाइज फाइनली आफ्टर 3 मंथ्स पहुंच चुका हूँ मैं। पीछे देख लो मेरे कावासाकी भुवनेश्वर एंड मैं एंड सोमेंद्र भैया किधर जा रहे हो? मैं एंड सोमेंद्र भी आए हैं डिलीवरी लेने के लिए बाइक की। एंड अभी चलते हैं अंदर, पेपर वर्क पहले कंप्लीट कर लेते हैं। पेपर वर्क में शायद आधा 1 घंटा लगेगा। पेपर वर्क कंप्लीट करते हैं, बाइक ऑलमोस्ट प्रेप हो चुकी है, बस उसकी डिलीवरी लेते हैं। अभी बाइक जो अंदर है ढक के रखा हुआ है, आपने जो शॉट देखे वही वाली बाइक है एकदम। अब आपको तो पता चल ही गया कौन सी बाइक है, तो इट्स द Z900 2019 एडिशन। नया वाला जो कलर आया है मैट ब्लैक एंड अभी कवर्ड है। बाकी अभी बिलिंग वगैरह चल रहा है, बिलिंग इंश्योरेंस पे थोड़ा टाइम लग जाता है तो उसी की वजह से आधा घंटा और लगेगा। अभी 3:30 हुआ है, बाय 4:30 मैक्सिमम तक उसकी डिलीवरी हम लोग लेंगे। बहुत मज़ा आ रहा है यार, ये जो डिलीवरी एक्सपीरियंस है ना कावासाकी का बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो इसके पहले जब मैं डोमिनार लिया था तो डोमिनार का जो डिलीवरी एक्सपीरियंस था वो पूछो ही मत। लगा ही नहीं मैं कोई बाइक की डिलीवरी लिया हूँ, लगा है सर्विसिंग में दिया हुआ था, वापस मैं रिटर्न ले रहा हूँ बाइक। एंड यार कावासाकी का डिलीवरी अमेजिंग है। हम लोग बाइक को अनवील करेंगे, सब देखते हैं, आधे घंटे के अंदर अंदर हो जाना चाहिए। सौरभ भी आओ। अरे मैं खड़ा हूँ ना, मैं तो ताली मारने के लिए खड़ा हूँ। कांग्रेचुलेशन। बड़ा वाला इसको ग्रीन छोड़े।
इधर से। ओ माय गॉड मैन, बहुत ज़्यादा पावर है इसमें। एंड अभी के लिए मेरे को पहले पेट्रोल भरवाना है। भाई साहब मैं क्या बोलूँ, मैं इतना खुश हूँ, मैं कुछ बोल भी नहीं पा रहा हूँ। लेकिन यार अभी इसकी पूजा भी करानी है, तो अभी चलते हैं मार्केट बिल्डिंग, वहाँ पूजा करवाते हैं। पहले आगे से यू टर्न लेंगे क्योंकि आगे वाला पेट्रोल पंप है वो नीचे की साइड है, तो हम लोग को नीचे पीछे नहीं जाना है, थोड़ा सा पीछे चलते हैं, पेट्रोल डालेंगे। पेट्रोल डालने के बाद कंटिन्यू करेंगे, आगे निकल जाएंगे एंड देन पूजा कराएंगे। 500 मत पावर देवे और ब्यूटी देखो भाई क्या सही लग रही है भाई, बहुत मस्त फर्स्ट ही है। भाई जस्ट लुक एट इट मैन, लुक्स अमेजिंग। माय गॉड मैन, दिस इज जस्ट ऑसम, जस्ट ऑसम। मैं बोल नहीं पा रहा हूँ, एक लिटरली बहुत मज़ा आ रहा है इस बाइक को चला के। या 125 bhp। नेक्स्ट डे यानी कि कल रात में मैंने डिलीवरी ली थी अपने कावासाकी Z900 की, एंड कल रात में पूजा कराते कराते या बहुत देरी हो गई, 8 बजे मैं घर पहुंचा, तो उसकी वजह से मैं वीडियो आगे कंटिन्यू नहीं किया। शॉर्ट्स भी आपको मैं सिनेमैटिक शॉट्स नहीं दिखा पाया था बाइक के, लेकिन एक बार देख लो, ये रही बाइक एकदम खड़ी है, लेकिन मैं क्या कितनी अच्छी लग रही है, मैं आपको क्या ही बोलूँ, बहुत मज़ा आ रहा है। एंड भाई मैं सुबह सुबह एक और राइड भी कर रहा हूँ, लेकिन क्या पावर है बाइक में, बहुत ज़्यादा पावरफुल है। 125 PS कम नहीं होता है। तो गाइज़ सिनेमैटिक शॉट्स आपने देखे नहीं थे, तो एक बार सिनेमैटिक शॉट्स आप एंजॉय कर लो। तो गाइस सिनेमैटिक शॉट्स भी आपने देख लिया, आपको कैसी लगी बाइक में वो कमेंट करके बताना ज़रूर। एंड इस वीडियो के लिए गाइस इतना ही रखते हैं, डिलीवरी वाली वीडियो थी, आगे की जो वीडियो आएगी सब राइड के ऊपर आएगी। एंड अभी फर्स्ट राइड वाली वीडियो आएगी, ये वाला वीडियो आ जाए उसके बाद वो वाली वीडियो भी आएगी। सो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपको पता है क्या करना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना है। विद दैट सेड गाइस, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय। एंड लास्ट एक बार देख लो इसको, अब तो नेक्स्ट वीडियो में आप देख पाओगे। एंड अगर इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो नहीं करते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। जो लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं उनको पता है मेरे पास ये बाइक आ चुकी है, सारे अपडेट्स मैं इंस्टाग्राम पे दे चुका हूँ। अगर आप फॉलो नहीं करते हो तो मेक श्योर यू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। यहाँ पे इंस्टाग्राम की हैंडल आ रही है। एंड एक बार देखो यार क्या बीस्ट लग रही है ये, एकदम बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही है। चलो बाय।